ऑल अबाउट बर्ड्स एंड ब्रीडिंग एंड केयर। सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे पहले। ये बिल्कुल फ्री है। देख रहे होंगे अभी ज़ेब्रा फिंच है, ठीक है, बेस्ट है पालने के लिए। ठीक है, ये वाइट फिंच है, ठीक है, ये भी बेस्ट है पालने के लिए, छोटी साइज़ में होती है। ये आप देख सकते हैं, मेरा जहाँ तक नॉलेज है इतने प्रकार की होती हैं फिंचेस, इतने टाइप्स की। ये जावा है, वाइट जावा, सिल्वर जावा, ठीक है, पाल सकते हैं आप इन्हें भी। ये वाइट जावा है रेड आई में, इसे भी आप पाल सकते हैं, बहुत अच्छा है पालने के अंदर। ठीक है, ये ब्लैक जावा कहते हैं इसको। ब्लैक जावा बड़ी अच्छी होती है, आप इसे पाल सकते हैं। ब्लैक जावा है और ये अपना जो दूसरी जावा है, इसे भी आप पाल सकते हैं, बहुत अच्छा पेयर होता है। ये कई टाइप की, जो मेरे को जितने नॉलेज है उस हिसाब से ये जावाज होती हैं, ठीक है। और इसका मैं जानता नहीं इसका क्या नाम है, मगर ये भी पालतू है, एक्जॉटिक बर्ड्स में आती है, ठीक है, ये भी एक्जॉटिक में आती है। ये सब फिंचेस हैं, ठीक है, ये ओवल फिंच है, ठीक है, आप इसे पाल सकते हैं, बहुत अच्छी होती है। और ये लॉन्ग टेल फिंच है, ठीक है, लॉन्ग टेल भी पाल सकते हैं आप, ठीक है। और इसे कहते हैं गोल्डन लेडी, ग्रीन गोल्डन लेडी, ठीक है, ऑर्डिनरी कहते हैं इसको, ठीक है। और ये ब्लू में आती है, ठीक है, आप देख रहे होंगे ब्लू में कितनी सुंदर लग रही है, ठीक है। और ये एक येलो में आती है, ठीक है, ये भी बहुत सुंदर लगती है देखने में, आप देख ही पा रहे हैं, ठीक है। ये डब है, डब भी पालतू होते हैं, पाल सकते हैं, ठीक है। डब बहुत अच्छी होती है पालने में। ये डब है, डब भी है, ये भी छोटे साइज़ के होते हैं, आप छोटा रख सकते हैं। ये अपना बहुत बढ़िया होता है, नॉर्मल बजरी है, नॉर्मल बजरी आप पाल सकते हैं, ठीक है। कलर कोई सा भी ले सकते हैं। ये थोड़ी महंगी बजरी में आ जाती है, इसे रोज़ी बजरी भी कहते हैं, रोज़ी ऐसे कुछ कहते हैं। ये कस्टर्ड है, सॉरी कस्टर्ड है, ठीक है, ये भी अच्छा होता है। ये किंग साइज़ की फ़ीमेल है दोनों, किंग साइज़ लोग कहते हैं ना, किंग साइज़ क्या होता है, किंग साइज़। ये देखो आपके सामने किंग साइज़, ये भी किंग साइज़ है। ये एक मेरे भाई है, उनके पास की फ़ोटो है, ठीक है, ये मेरे पास नहीं है, उनका ही किंग साइज़ है। ये भी किंग साइज़ में, ठीक है। और जैपनीज़ जिसे कहते हैं, आप देख पाएंगे, जैपनीज़ हेलीकॉप्टर कहते हैं उसको, ठीक है। ये भी क्रस्टेड है, ये हॉलैंड क्रस्टेड है, और ये हॉलैंड है, ठीक है। इसमें और भी वैरायटीज़ आती हैं, मैं आपको आगे चल के और दिखाऊंगा, ठीक है। अभी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपके लिए बेस्ट पेयर जो होते हैं, बेस्ट बर्ड्स होते हैं एक्जॉटिक बर्ड्स में, वो दिखाता हूँ हॉलैंड में। और ये लव बर्ड्स है, इसे कहते हैं रोज़ी लव बर्ड्स, ग्रीन रोज़ी पीच फेस भी कहते हैं इनको। ये भी पीच फेस में ही आते हैं, ठीक है, रोज़ी पीच फेस कहते हैं इनको। ये भी पीच फेस है पाइड के अंदर, ठीक है। और ये रोज़ी ऑलिव है, रोज़ी ऑलिव आप देख पाएंगे, रोज़ी ऑलिव के बच्चे हैं, ठीक है। और ये है ग्रीन हुड, ग्रीन रेड हुड, ग्रीन ऑरेंज हुड भी आता है इसमें। और एडल्ट होने के बाद इनका कलर ऐसा हो जाता है, ठीक है, आप देख पा रहे होंगे। और ये है लोटिनो ऑरेंज हुड, ठीक है, ये बच्चों का कलर होता है, और बड़े एडल्ट होने के बाद इनका कलर ऐसा हो जाता है, ठीक है। ये रेड वुड है, वो ऑरेंज वुड है, ठीक है। और मैं आपको बताऊँ इस न्यूट्रिशन के बारे में, मैं भी नहीं जानता हूँ, ठीक है। ये भी लव बर्ड नहीं है मगर, ठीक है। ये ग्रीन फिशर, ग्रीन फिशर मैं आपको जैनुअन बता रहा हूँ, टॉप नंबर पे चलता है ग्रीन फिशर, ठीक है। और ये ब्लू मास एंड कोबार्ड मास है लव बर्ड, ठीक है। ये वाला जो है मैंने भी देखे नहीं, मैंने आप लोगों के लिए वाला ब्लैक रिंग में बोलता हूँ मैं इसको, ब्लैक रिंग वाला बोलता हूँ। ये मुंह मास्क है, ठीक है, आप यहाँ मर्जी पूछ लो, मुंह मास्क कोई भी बता देगा आपको। ये ब्लू है और ग्रीन है, और ये अपना येलो साइड, येलो भी है इसके रिंग में। ये भी रिंग के अंदर वैरायटी आती है इसकी, ठीक है, आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। और ये भी रिंग में, इसे कहते हैं वर्निंग बॉक्स। ये है वाइल्ड मास्क, ठीक है। ये लोटिनो फिशर है, रेड आई में, आई रिंग वाला, ठीक है। ये बहुत कम देखने को मिलता है, ये वाइट एल्बिनो रेड आई, ठीक है, मास्क भी कहते हैं कलकत्ता में इसको। और ये भी एक बहुत अच्छा लव बर्ड में आता है, ठीक है। अब हम चलते कॉकटेल की तरफ। सबसे पहले आप देख रहे होंगे लोटिनो कॉकटेल, ठीक है, ये तो आम मिलता है, आप लोग जानते ही हैं, ठीक है।
ये रेयर है, जिसे बोलते हैं वाइट फेस कॉकटेल। ठीक है, वाइट फेस कॉकटेल ये भी है। देख रहे होंगे आप कितने प्यारे पेड़ हैं। ठीक है, और इसको मैं भी नहीं जानता हूँ, पर्ल कहते हैं वैसे इसे, पर्ल कॉकटेल और वाइट फेस। ठीक है, ये आप देख रहे हैं एल्बिनो। ठीक है, इसे रोजीला कहते हैं। ठीक है, रोजीला भी है जो पाल सकते हैं, बहुत लोग पालते हैं। ये भी वही है, बस कलर का फ़र्क है, न्यूट्रिशन का फ़र्क है, बाकी है चीज़ सारी सेम। और ये जो आपके सामने आई इसे कहते हैं लोरी। इसमें बहुत सारे कलर डिफरेंट है, मगर मस्ट कलर यही होता है इसके अंदर। ठीक है, इसे पैराकिट कहते हैं। ये ब्लू और ग्रीन कलर में आती है। ठीक है, क्योंकि ब्लू कलर ज़्यादा चलता है इसका। ये रिंग नेक में आते हैं। ठीक, ब्लू, वाइट, ग्रे देख पा रहे होंगे आप। ठीक है, कोशिश करिए मैंने आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटी इकट्ठी कर पाऊँगा। ये आप देख रहे होंगे ब्लू के अंदर रिंग नेक में। ये देखें आप, कितना अच्छा पेड़ लग रहा है देखने में। और ये देखिए आप, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। सारे ये लगभग उसमें तो सॉरी पैरेट में आते हैं रिंग नेक में। ठीक है, ये देखिए थोड़े इंसेक्ट थोड़े महंगे होते हैं। और ये देखिए आप, ये है कनूर। कनूर, ठीक है, कनूर भी बहुत प्यारे बर्ड होते हैं रखने के लिए, पालने के लिए, ब्लू कनूर। ठीक है, पाल के देखिए आप, आपका दिल खुश हो जाएगा पाल के देखिए आप। कनूर भी बहुत अच्छे होते हैं। बाकी जहाँ तक मेरी नॉलेज है, बेस्ट कनूर ये होता है जिसे कहते हैं हम सन कनूर। और ये आ गया अपना ग्रे। ठीक है, अफ्रीकन ग्रे। ठीक है, आप देख पा रहे होंगे अफ्रीकन ग्रे। ये भी पालने में थोड़ा महंगा है। ठीक है, मगर रहने में बहुत अच्छा बोलता है, बोलने वाले भी होते हैं, मैं आप सिखा सकते हो इनको। ठीक है, और ये भी बहुत अच्छा है। ठीक है, आप इसे भी पाल सकते हो। ठीक है, इसको शायद अमेज़ॉन कहते हैं शायद। ठीक है, ये कोकटू है, कोकटू कहते हैं इसको, कोकटू। ठीक है, इसमें बहुत सारी वैरायटी आती है कोकटू में। ठीक है, अब आप देख पाएंगे ये सारे मकाओ हैं। ठीक है, मकाओ, ये भी मकाओ है, और ये भी मकाओ है, और ये भी मकाओ ही है, रेड मकाओ कहते हैं इसको। और ब्लू एंड गोल्डन मकाओ आप आगे देखेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, और कमेंट बॉक्स में जरूर लगे ताकि मैं आपका जवाब दे पाऊँ।